अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ कि लिटरली मेरा दिल दुखता है देखकर कि 80% लोग का जो वॉच टाइम मिल रहा है मुझे, वो 80% नॉन सब्सक्राइबर्स की तरफ से है। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर दिया करें। इसमें आप लोगों को कुछ भी नहीं जाता, इट ओनली टेक्स योर फ्यू सेकेंड्स बट इट मीन्स अ लॉट टू मी। ठीक है, तो सब्सक्राइब करते हैं, मैं वेट कर रहा हूँ। जल्दी करें, 3 सेकेंड लगेंगे सिर्फ। फटाफट कर दिया सब्सक्राइब, प्लीज कर दिया सब्सक्राइब, थैंक यू सो मच। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं Xiaomi के पोर्टेबल मिनी स्पीकर्स की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। 5500 रुपीज़ इसकी ऑफिशियल प्राइस है Xiaomi के स्टोर के ऊपर। और ये आप देख सकते हैं इसका बॉक्स। तो अब इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैं इसकी सील ओपन कर लेता हूँ, जो कि मुझे निचले वाली साइड पर देखने को मिल रही है। नहीं, कोई सील नहीं है भाई, कोई सील नहीं इसके ऊपर। ठीक है, तो अगर सील नहीं है तो फिर मैं आपको इसके मेन फीचर्स के बारे में बताता चलूँ। और ये आप देख सकते हैं, ये बॉक्स की बैक है जहाँ पर मेन फीचर लिखे हैं कि बिल्कुल लाइट वेट है। मतलब इसके अंदर बिल्कुल लाइट वेट है और पोर्टेबल है। ठीक है, लॉन्ग लास्टिंग बैटरी लाइफ। ठीक है, और ये डिफरेंट लैंग्वेज के अंदर लिखा है। चीज़ एक है, फैंटास्टिक साउंड, ट्रू वायरलेस स्टेरियो सपोर्टेड, और IP67 डस्ट प्रूफ एंड वाटर प्रूफ। अगर इसके अंदर पानी चला जाए तो ये इजेक्ट करने की भी पावर रखता है, इतनी इसके अंदर बैस है। तो वो तो हमें चलाकर ही वही पता चलेगा कि कितनी इसके अंदर पावर है। तो अब इसको अनबॉक्स करते हैं। और ये हमें निचली वाली साइड पर देखने को मिल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके, तो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है ये ट्रे सी, जिसके अंदर है स्पीकर। और ये रहे हमारे स्पीकर्स, और इसके अंदर एक गाइड है। ये रही हमारी गाइड। तो बॉक्स को हम कर लेते हैं साइड पर। Xiaomi की प्रोडक्ट्स में हमें ज़्यादातर बहुत ही बड़ी गाइड देखने को मिलती है। गाइड को बहुत कम लोग होते हैं जो ज़्यादा गौर से देखते हैं। तो इस गाइड को हम तो कर लेंगे साइड पर। और यहाँ पर हमें सबसे पहले देखने को मिल रही है टाइप A टू टाइप C USB केबल। ये आप देख सकते हैं, ये इसकी चार्जिंग के लिए हमें मिली है। और इसको वापस कर देते हैं साइड पर। और अब अगली चीज़ की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारी फाइनल प्रोडक्ट है, स्पीकर। ये हमारा स्पीकर है जो कि हमें देखने को मिल रहा है। ये बॉक्स खाली, इसको कर देते हैं साइड पर। और ये रहा हमारा स्पीकर। लिटरली इतना छोटा है, आप लोग देख सकते हैं कि मेरे हाथ में फिट आ गया। यहाँ पर हमें एक हैंग करने के लिए रबर बैंड देखने को मिल रही है, जो कि थोड़ी बहुत स्ट्रेचेबल है। यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है आई गेस या चार्जिंग पोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। ऑक्स वाली ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है। पावर बटन बैक पर देखने को मिल रहा है। जी हाँ गाइस, पावर बटन हमें बैक पर देखने को मिल रहा है। तो इसको हम ऑन कर लेते हैं और कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो ये ऑन हो चुका है, और अब इसको अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये मैंने ब्लूटूथ ऑन कर लिया सबसे पहले मोबाइल के ऊपर, ये आप लोग देख सकते हैं। और ये यहाँ पर ये सबसे नीचे डिवाइस के अंदर मैं जाकर अवेलेबल डिवाइस के अंदर देखूँ तो ये हमें MI के पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर देखने को मिला है, जिससे मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो ये कनेक्ट हो चुके हैं। तो अब मैं आपको इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ। रात ये सोने के लिए मगर हम सोए नहीं, करवट बदलते रहते सोचों में हम खोए रहे, यादों के बसते लिए आंखों को भिगोए नहीं, खुद पे ये फख्र वो मेरे जाने पे रोए नहीं, यार दीवार बने रिश्तों में दरार डले, गुजरे क्या साल बड़े गमों के पहाड़ बने, सबकी जबान बने दिल ये मजार बने, आना दरबार मेरे लिख रहे रात के 4 बजे, लफ्जों के ताजिर हमें जरा तो हिजर के आदि बरसा दें ये बादल, जमाने से पूछो हम कितने बहादुर, वो आज भी समझे हमें पागल, वो ढूंढे जवाब क्यों पूछूं सवाल, मेरी क्या मजाल, फहमो गुमान क्या दूं मैं मिसाल, तू है बेमिसाल, हर बस्ती हो जाकर हम शब के मुसाफिर, सफर भी मुतासिर में और तू कर रहा के नजर बड़ी कातिल, असल मेरी वाज़े गवाह मेरा आसिम, मैं दुनिया से आज लिख रहा तेरी खातिर, रातें ये ढलती नहीं, वक्त की तरह क्यों बदलती रही, मानेगी वो अपनी गलती नहीं, मैं आज भी वही, कोई जल्दी नहीं, तेरी बस याद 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 याद। ओके, तो मैंने आप लोगों को इसकी वॉइस चेक करवाई, जो कि काफ़ी ज़्यादा ऊंची थी। आई डोंट नो कि माइक के अंदर कितनी वॉइस गई, लेकिन इसकी काफ़ी ज़्यादा बेस थी और
लिटरली ये पूरे डेस्क को, जो हमारा टेबल है, इसको पूरा हिला रहा था भाई। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त इसकी आवाज़ है। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब करने का तो नहीं कहूँगा क्योंकि आपने कर दिया होगा स्टार्ट में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।